माजरहाट ब्रिज का एक हिस्सा जमींदोज होने के बाद साउथ कोलकाता की ट्रैफिक व्यवस्था को सुचारू रखने के लिए यहां की ट्रैफिक रूट में कई बदलाव किए गए। रामनगर फ्लाईओवर, जिसमें से बड़े वाहनों की आवाजाही की मनाही थी, फिलहाल इमरजेंसी के तौर पर यहां से भी बड़े वाहनों को गुजरने की अनुमति दी गई है। इधर दुर्गापुर ब्रिज, जो पहले से खस्ती हालत में थी, माजरहाट ब्रिज हादसे के बाद से यहाँ का बोझ भी कई गुना बढ़ गया है। इसके मद्देनजर ब्रिजों के भार को कम करने के लिए नए सड़कों के निर्माण का कार्य किया जा रहा है। माजरहाट ब्रिज गिरने के बाद यहाँ कई रास्तों में बदलाव किया गया है। ट्रैफिक विभाग के तरफ से कई रास्ते खोले गए हैं तो कई रास्तों में बदलाव किया गया है। यहाँ ये देखा जा रहा है कि रामनगर ब्रिज, जो कि सिर्फ छोटे छोटे वाहनों के लिए खोला गया था, जिस पर इस ब्रिज से सिर्फ छोटे वाहनें ही पार होती थी, लेकिन इमरजेंसी के तौर पर अभी यहाँ पे बेहला, ठाकुरपुकुर, जोका, काकद्वीप जाने वाली जितनी भी बसें साउथ कोलकाता की तरफ जाती थी, उन बसों और उन छोटे छोटे वाहनों को यहाँ से छोड़ी जा रही है। यह सड़क अलीपुर एवेन्यू से हुमायूं कबीर सरणी में जाकर मिलेंगी। सड़क निर्माण का कार्य काफी जोरों पर है और आशा जताई जा रही है कि दुर्गा पूजा से पहले ही इन सड़कों को शुरू कर दिया जाएगा। ये आपका जी ब्लॉक में मिलेगी, अलीपुर एवेन्यू से जी ब्लॉक में मिलेगी। दूसरा आपका माजरहाट ब्रिज से बगल से वो आपका ए ब्लॉक में हुमायूं कबीर सरणी वो भी है, वहीं से आपका बीबी पोद्दार हॉस्पिटल की तरफ वो चली जाएगी। ब्रिज बनेंगे ओवर केटोपोल टाइप के, छोटा सा ब्रिज होगा, उसमें से गाड़ी वाड़ी पास करेगी और आपका लेवल क्रॉसिंग रहेगा वो, ताकि कोई दुर्घटना ना घटे। ये काम शनिवार को चालू है, 4:30-5 के अंतराल। इधर पूजा का पहले चालू कर देंगे। यहाँ पर बोले गए तो दीदी 20 दिन के अंदर में चालू कर देगा, ब्रिज बन जाएगा माने यहाँ पे खाल में, तो पब्लिक आने जाने में असुविधा नहीं होगा, जाने के लिए अच्छा रहेगा। हाँ, यहाँ पे बहुत सारा पब्लिक था तो बोल रहा था, पब्लिक लोग बोल रहा था 20 दिन के अंदर में चालू हो जाएगा। पी ब्लॉक, जी ब्लॉक है ना न्यू अलीपुर, उसमें निकलेगा। वहाँ में हमें लगाया कैमरा लगा के वहाँ पे सबका छवि उठाया, वहाँ पे काम भी हो रहा है। या वहाँ से लेके रास्ता तक पूरा ले लिया, यहाँ में पूरा ज़मीन का माप भी लिया। उसका बाद यहाँ में आके सब तस्वीर यहाँ में सब खींचा। PWD का भी है और ये रेल का भी होगा। काल पूरा 50-60 आदमी काम किया, वहाँ 50-60 आदमी काम किया। परसों रोज प्राय ऐसा वहाँ भी 100-150 ऐसा आदमी होगा आया था। मेरे काम अभी भी हो रहा, सुबह में भी जंगल सब सफा किए। माजरहाट ब्रिज गिरने के बाद से यहाँ 2 नए विकल्प रास्ते की शुरुआत की जा रही है, जो कि अलीपुर एवेन्यू से लेकर हुमायूं कबीर सरणी तक जा रही है। देख रहे हैं कि यहाँ काम काफ़ी जोर शोर से जारी है। लोगों का कहना है कि हो सकता है कि दुर्गा पूजा के पहले तक ये रास्ता खोल दिया जाए। कैमरामैन प्रत्यय मुखर्जी के साथ मैं प्रीति सनमार, कोलकाता।